चलो दोस्तों देखते हैं किस देश का मजबूत टेप इस पागल लड़के को संभाल लेगा। तो सबसे पहले अमेरिका के टेप से ट्राम्पोलिन बनाकर जैसे ही यह लड़का उस पर जंप करता है तो अमेरिका का टेप इस लड़के को संभाल लेता है। और उसके बाद बारी आती है पाकिस्तान के टेप की। तो यह लड़का पाकिस्तान का भी ट्राम्पोलिन बनाकर जैसे ही उस पर जंप करता है तो पाकिस्तान के टेप के धजिया उड़ जाते हैं। और उसके बाद बारी आती है इंडिया के मजबूत टेप की। लेकिन इंडिया का टेप अमेरिका के टेप को टक्कर दे पाएगा या पाकिस्तान की तरह हमारा भी पोपट हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आप लोग इंडिया को प्यार करते हो, इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लाइक सब्सक्राइब याद से करना और अंत में इंडिया का टेप इस लड़के को संभाल